दोस्तों ये है मेरे पास बोट अवंते 2400 प्रो जिसमें आपको 220 वॉट का आउटपुट मिल रहा है और इसमें 6.5 mm का लार्ज साइज का सबवूफर है। तो अभी आप इसका साउंड एक्सपीरियंस हो ना, मूवीज का सॉन्ग सुना होगा, इसलिए हेडफोन लगा लेना ताकि आपको हर एक फ्रीक्वेंसी सही से सुनाई दे।